हेलो गाइस, तो कैसन हैं आप सब। हम भी बढ़िया हैं। अभी देखो हम जैसे ही किचन में आ गए हैं। देखो मेरे यहाँ चावल रखा हुआ था, पर क्या करें, हमारी अम्मा ने कहा बनेंगे आज आलू पराठे। तो देखो भैया, दो प्रजाति के आलू हम ले लिए हैं। अब हो चाहे दोनों में घमासान युद्ध, पर अब हम क्या कर सकते हैं। आलू को हमने काट कर कुकर में चढ़ा दिया है, नमक डाल दिया है, सीटी लगा दी, आलू गल गए हैं। अब आलू को हम कर रहे हैं फ्राई। और हमारी गैसिया जो है ना, वो धो कर दे दी है एंड टाइम पर। हो गई है रात, तब हम जलाएंगे भट्टी, जिसमें डाला कोयला। अब डाले बनाए पराठा। ये पराठा हम बना रहे हैं आलू का। खाओगे तो मज़ा ही आ जाएगा। अब हमने लगाया तेल। अब जल्दी से हम करेंगे इसको फ्राई। और हमारा जो लड़का है वो बोल रहा है अम्मी बुक्कुट खोलो। तो उसको ध्यान में रखते हुए हम पराठे में लगा रहे हैं तेल। अभी पराठा हो जाएगा फ्राई आलू दा पराठा। और जल्दी से सब इन लोग खाने के लिए है तैयार।